हेलो गाइस, आज हमारी वीडियो होने वाली है ब्रिज कैंपिंग की 3 न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर। अगर वीडियो अच्छी लग गई तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके साइड में लगा बेल आइकन को भी दबा दीजिए। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। यस गाइस, हमारी फर्स्ट ट्रिक वर्क करती है मिलिट्री वाले ब्रिज पे। मिलिट्री वाले ब्रिज के बाहर जो ये बस खड़ी रहती है, इस ट्रक बोल सकते हैं आप। अगर अपनी टीम के आखिरी बचे हैं, जोन इस साइड का है, अगर आप ये वाली ट्रिक करेंगे तो सिंपली आपको ही चिकन डिनर होना है। तो आप करना क्या है, सिंपली आपको एक बाइक लेनी होगी। बाइक के ऊपर बैठ के जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल वैसे करना होगा। बैक में ले के जानी है बाइक, बिल्कुल ऐसा करके। और फिर गेट इन पीछे वाली सीट पर बैठ जाना है। तो बूम गाइस, आप इसके अंदर हाइड हो चुके हैं, कोई भी बंदा आपको देख नहीं सकता। लेकिन इस ट्रिक के अंदर एक बात, आप यहाँ से फायर नहीं कर सकते। जी हाँ, आप यहाँ से फायर नहीं कर सकते, और आप स्मोक सब कुछ कर सकते हैं। यहाँ से आप यहाँ से स्मोक सब कुछ कर सकते हैं। यस गाइस, हमारी सेकंड ट्रिक वर्क करती है मिलिट्री वाले ही ब्रिज पे। सिंपली यहाँ पे अब अगर आपको ब्रिज कैंपिंग करनी है तो हाई लेवल ब्रिज कैंपिंग, तो आपको सिंपली करना क्या होगा, अपनी बाइक लेके, बाइक या बग्गी जो भी चीज़ हो आपके पास, आपको इधर की साइड ले आके खड़े कर देनी है। जैसे मैं खड़े कर रहा हूँ, जैसे मैं थोड़ी दिखती होनी चाहिए, एनिमी को विजिबल हो। फिर आपको पीछे की साइड आना है, आपको जल्दी जल्दी करना है लूट लेके। अगर आपको मिलिट्री वाले या और भी बंदे आएंगे, उनकी कैंपिंग करनी है, सिंपली आपको पीछे की साइड आ जाना है जैसे मैं जा रहा हूँ। और ये बस के पास आ जाना है आपको। बस के पास जो ये वाली जगह दिखती है ना, ये आपको इसके ऊपर जाना है। सिंपली आपको इधर की साइड आना है। आप अपने 2 मेंबर खड़े कर सकते हैं इस साइड को, और टीम को इसके ऊपर को चले जाना है। और जो भी एनिमी देखेंगे, आपकी गाड़ी तो वहाँ पे विजिबल हो रही है, एनिमी सीधे यहीं आके रुकेंगे इस जगह पे, और आप उसके ऊपर होंगे तो आप सिंपली आराम से मार सकते हैं उन्हें, सिंपली आराम से। और इसके भी ऊपर जाना है तो सिंपली आपको बीच में जाना है, सिंपली ऐसे। अगर इसके भी ऊपर जाना है और ज़्यादा हाई एडवांटेज लेना है तो इधर की साइड आके जंप करना है। तो बूम, आप इसके भी ऊपर आ चुके हैं, ब्रिज के बिल्कुल ऊपर पहुँच चुके हैं। ये एक बॉट आ गया। सिंपली आप इसके ऊपर आ चुके हैं, और यहाँ पे भी आप बहुत हाई एडवांटेज होगा, और ऊपर देखेंगे भी तो उन्हें दिखेगा नहीं, सिंपली आप उन्हें आराम से मार सकते हैं। यस गाइस, हमारी थर्ड ट्रिक वर्क करती है मिलिट्री वाले ब्रिज पे। मिलिट्री वाले ब्रिज पे अगर जोन अगर मिलिट्री की तरफ का बनता है, आप अपने स्क्वाड के आखिरी बचते हैं कि आपका पूरा स्क्वाड ही है, तो सिंपली आपको ब्रिज कैंपिंग तोड़नी है। तो सिंपली आपको करना क्या है, एक बाइक की ज़रूरत पड़ेगी। एक बाइक लीजिए, बाइक को फुल स्पीड में भगाते हुए जिस जगह से मैं निकालूंगा बिल्कुल वैसे ही निकालनी है आपको। ये सामने जो बॉक्सेस दिख रहे हैं, पहले इनके बीच में से। तो बूम गाइज, आपने ब्रिज कैंपिंग तोड़ दी है। जी हाँ, आप यहाँ से सीधा निकल सकते हैं, कितनी भी दूर हो, उन्हें पता भी नहीं चलेगा बंदा कहाँ चला गया। यस गाइज, आई होप यू आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपके गेम में कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स कुछ हेल्प करेंगी। अगर वीडियो अच्छी लग गई तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और साइड में लगा बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। बाय।